किसी ने सच कहा है, अगर आपका शरीर और आपकी हेल्थ अच्छी हो ना तो आप कुछ भी अचीव कर सकते हो। अगर हेल्थ को कुछ हो गया ना तो आप कुछ नहीं कर सकते। इसीलिए हेल्थ को मेंटेन रखना, अच्छा रखना ये बहुत ज्यादा जरूरी होता है। मेरी आज ना थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं, आज नहीं 2 दिनों से हो रही थी, थोड़ा थोड़ा सा सिम्टम्स लग रहा था, बट सडनली मुझे ना फीवर, कफ, कोल्ड, ये सारी चीजें हो चुकी। वेदर की चेंजेस की वजह से सबको होता है, वैसे ही हो चुका है। तो मैंने ना आज ना रसम और राइस खाया, क्योंकि ना कोल्ड में ना कुछ अच्छा स्पाइसी से खाने का मन करता है। तो मैंने अच्छे सा रसम बनाया था, जो भी मैंने यूट्यूब से देख के बनाया था, बट बहुत अच्छा बना। तो उसे अच्छे से एंजॉय किया और अपने टैबलेट्स लेके सो गई। मेरे पास ना अमेजोन के बहुत सारे पार्सल आए, बट मुझे ना खोलने का टाइम ही नहीं मिल रहा है, क्योंकि मेरी हेल्थ इतनी अच्छी नहीं है और मैं उसे खोलने का मन नहीं कर रहा है। चलो दिन, बाय।